अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। होप करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी नेक्स्ट डे हमारा विलेज में हो चुका था और नेक्स्ट डे का आगाज़ करते हैं। और यहाँ पे देख के सुबह सुबह जो डाक थी ना वो सोई हुई थी, तो मैंने उनकी थोड़ी सी वीडियो बनाई। लेकिन वो मैंने उनकी वीडियो बनाई तो बेचारे वो डिस्टर्ब हो गई और आगे उन्होंने चलना स्टार्ट कर दिया। फिर मैंने कहा चलो उनको घूमने देते और उनकी वीडियो नहीं बनाते, तो फिर मैंने उसके बाद उनकी वीडियो नहीं बनाई। अच्छा, यहाँ पे मेरे हस्बैंड ना जो डक थी ना उनको चारा वगैरह डाल रहे थे, मतलब ना रोटी के जो होते हैं ना छोटे छोटे टुकड़े करके उन्हें डाल रहे थे। अच्छा, आप लोग ना वेदर चेक करें, कसम से गांव में जो सुबह हुई उसका इतना शानदार वेदर, आप लोग अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते कि कसम से इतना खूबसूरत मौसम था, मैं क्या बताऊँ। अच्छा, वैसे तो आप लोगों को पता है कि सर्दियाँ आ रही हैं तो फिर अब मौसम चेंज ही होगा, लेकिन ये पहली बार ऐसा मौसम हुआ है ना, मतलब गर्मियों के बाद, तो ये माशाल्लाह बहुत ही अच्छा लग रहा था। अच्छा, ये जो बैठी है ना ये मेरी नानू है, मतलब मेरी नानी माँ है। जो ये जानवरों को चारा डाल रहे हैं ये मेरे हस्बैंड है। अच्छा, ऊपर कबूतर बैठे हुए थे, नीचे वो ना डक को मतलब चारा वगैरह डाल रहे थे। और मैं यहाँ पे बस लेट के ना वेदर की मतलब शूट किए जा रही थी, वेदर की वीडियो, क्योंकि इतनी अच्छी लग रही थी, मैं क्या बताऊँ आप लोगों को। अच्छा, एक बात ना मैंने आप लोगों से ये शेयर करनी है कि मैं जब वॉइस रिकॉर्ड करती हूँ या वैसे पीछे से बोलती हूँ ना, तो मेरी सांस की आवाज़ आप लोगों को ज़्यादा आती होगी। तो उसका इशू ये है कि मतलब अब बेबी जो है ना वो बड़ा हो रहा है, तो ना वज़न भी ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए ना बोलने में थोड़ा इशू होता है। तो आप लोग थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ कर लिया करें, मतलब इग्नोर किया करें मेरी सांस की वॉइस को, मेरी वॉइस पे ज़्यादा गौर किया करें। अच्छा, तो वापस आते हैं व्लॉग पे। अच्छा, ये जो मैं आपको दिखा रही थी ना ये हमारी बस्ती थी और ये हमारी डॉग थी, मतलब मेरे जो भाई हैं ना बड़े से छोटे, ये उन्होंने रखी हुई बड़ी डॉग, और मुझे इससे बहुत डर लगता है। मुझे लगता है कि पता नहीं ये काट लेगी। और ये इस नस्ल के डॉग हैं कि शायद इन्हें पहचान भी नहीं इतनी होती कि कौन अपना है कौन पराया है, क्योंकि हम कभी कभी जाते हैं विलेज, तो मुझे इनसे बहुत डर लगता है कि ये मुझे काट ना ले। अच्छा, ये मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि वहाँ पे ना हमारे गांव में जो है ना चावल के जो खेत है ना उसकी फसल इस दफ़ा बहुत ज़्यादा मतलब लोगों ने बीजी है, एक चावल और एक मक्की। तो यहाँ पर उन्होंने भैंसें खड़ी की हुई थी। अच्छा, वेदर इतना अच्छा था कि मेरी कज़न ना मतलब कोई चीज़ थी, मतलब पता नहीं उसे क्या कहते हैं, वो उठाने जा रही थी, तो मैंने उसे कहा मैं मुझे भी साथ ले चलो, मैं चलूँगी तो थोड़ी सी ना हमारे गाँव की वीडियो बनाऊँगी। पहले मैं जाती हूँ ना थोड़ी थोड़ी शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बनाती हूँ, तो मैंने कहा आज मैं तफसील से सारी वीडियो बनाऊँगी। तो वीडियो में ज़्यादा आपको ये ज़मीन ही नज़र आ रही होगी जिसमें हल चलाए हुए हैं उन्होंने। अच्छा, यहाँ पे ना माशाल्लाह इतने अच्छे घर है ना, मतलब दूर दूर कोई घर कहीं है कोई घर कहीं है, इस तरह ना मतलब सुकून वाला माहौल है। ऊपर आप लोग देखो ना खुला आसमान है, नीचे ये ज़मीन है, तो माशाल्लाह इतना अच्छा लगता है। ऐसे लगता है कि इंसान ना सुकून की सांस यहाँ पे ले रहा है। इतने प्यारे प्यारे दरख्त थे। अच्छा, हवा नहीं चल रही थी, मौसम वैसे बहुत ठंडा था, सुबह सुबह का टाइम था। तो अब तो वैसे भी सर्दी पड़ने लगी, सुबह सुबह कपड़ा डाल के सोना पड़ता है। अच्छा, ये देखें, ये जो है ना गंद मतलब उस जो मैंने आपको पहले फसल दिखाई थी ना चावल की, उसके बाद ही ये वाली फसल मैं आप लोगों को दिखा रही थी, ये है मक्की की फसल। अच्छा, मक्की बहुत ज़्यादा बीजी हुई इस दफ़ा लोगों ने, मैंने जितनी भी फसलें देखी उसमें ज़्यादातर मक्की है। और ये माशाल्लाह किसी ने ना मतलब वहाँ पे जो रहते हैं ना हमारे हमसाए तो नहीं है, क्योंकि हमारे 3 गांव हैं, मतलब एक हमारा गांव और उसके अलावा 2 गांव हैं, तो सब ने ना माशाल्लाह बहुत खूबसूरत घर बनाए हैं। तो इन्होंने माशाल्लाह इतनी प्यारी कोठी बनाई हुई, ये सब लोग सऊदी अरब रहते हैं, तो इन्होंने ना वहीं पे कोठी बना के तो वहीं पे रह रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अपना शूट बनाया, पीछे वेदर चेक करें कितना खूबसूरत था, हवा चल रही थी, तो मैंने कहा चलो थोड़ी सी अपनी वीडियो बनाते हैं। अच्छा, ये हम सिटी आ गए थे और सिटी का जी, तो सुबह सुबह हमारा यमी सा नाश्ता बन के तैयार हो चुका है। इसमें अंडा है, चने हैं, चटनी है, लस्सी है, और ये पराठा थोड़ा सा टेढ़ा ही, आप लोग इग्नोर करना, कुछ नहीं होता, कभी कभी हो जाता है। अच्छा, मैं नाश्ता करने लगी, मेरे हस्बैंड अभी बाहर गए हैं, वो आएंगे तो फिर वो वापस आकर नाश्ता करेंगे। जी, तो मैं करने लगी हूँ आज फ्रिज साफ़। सुबह के 10 बज रहे हैं और मैंने सोचा कि सबसे पहले ना ये वाला काम कर लेते हैं। अच्छा, ये देखें, ये सारा मैंने खाली कर लिया, कुछ चीज़ें रहती हैं निकालने वाली, ये बोतल और ये कुछ मेडिसिन है, तो ये भी निकाल लेती हूँ। उसके अलावा ये ऊपर वाला भी खाली करने वाला, बस पानी वगैरह पड़ा है, तो ये निकाल के ना इसको बिल्कुल साफ़ कर देती हूँ। मैं साफ़ करके ना फिर भी आप लोगों को दिखाऊँगी। साइड से ना बहुत गंदा हुआ पड़ा, ये देखें,
इस जगह से। तो आज मैं सोच रही हूँ कि अलमारी और फ्रिज दोनों को क्लीन कर दूँ, उसके बाद घर की सफाई करूँगी। अब देखें फ्रिज सारा चमक चुका है हमारा माशाल्लाह। ये देखें इधर से भी। अच्छा अब ये जो सामान है ना ये वापस फ्रिज में रखते हैं और फ्रिज को ना बाहर से क्लीन कर लेते हैं, बस बाकी काम हो चुका है जी। तो फ्रिज साफ़ हो चुकी थी, अब करनी अलमारी साफ़। ये देखें ये वाला जो पोर्शन है ना ये सारा मैंने खाली कर लिया। ये कपड़े निकाल के मैंने रख दिए यहाँ। ये सारे वो कपड़े हैं जो तय करके रखने हैं, और अभी ये है जो है ना ये निकालने हैं। अच्छा ये जो ऊपर से थी ना वो सारी मैंने साफ़ की, इतनी मट्टी निकली है बहुत ज़्यादा। तो पहले अब इसको साफ़ कर लेते हैं, तो तय करने वाली इधर रख देती हूँ, बाकी इनको निकाल के हैंगर कर दूँगी, और ये जो है ना नीचे वाली साइड भी साफ़ कर दूँगी। उसके बाद ये जो कुरान पाक रखे हुए हैं इनका भी वो कपड़ा धोना, मतलब धोना चेंज करना है, और इसके ऊपर भी जो है ना कुरान पाक भी जो है ना वो साफ़ करने हैं। तो वो देखती हूँ अगर आज टाइम मिलता तो आज साफ़ कर लूँगी, नहीं तो सुबह करूँगी। लेकिन पहले फ़िलहाल ना इन कपड़ों को तय करके अलमारी को साफ़ करके उसके अंदर सेट करती हूँ। इधर वाले हो गए हैं कपड़े सारे, ये वाला पोर्शन। अब ये वाला मैंने खाली किया, ये देखें ये निकाले मैं सारे। तो अभी इसको साफ़ करके तो इनको ना वहाँ वापस सेट कर दूँगी, फिर इसे बाहर से साफ़ करूँगी। सबसे पहले ये नीचे वाला जो है ना ये साफ़ करूँगी। ये ना कुछ इस तरह जोड़ दिए मैंने नीचे से। अब यहाँ ऊपर ना कपड़े हैंग कर दूँगी। अब देखें ये दोनों सेट हो चुकी हैं, दोनों बिल्कुल साफ़ कर दिए मैंने अंदर से। अब नीचे वाला साफ़ करना रह गया बस, और बाहर से ऊपर से भी साफ़ है। अब ना कुराने पाक रह गए, तो ये मैं सोच रही हूँ कि मैं ना सुबह साफ़ करूँगी। अभी तो मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, रेस्ट करूँगी। तो सुबह इनका कपड़ा वॉश करके ना ये कपड़ा जो है ना ये वाला चेंज कर दूँगी, यहाँ पे वाइट कपड़ा डाल दूँगी। तो ये सीन दी और कुरान पाक जो है ना वो सुबह साफ़ करूँगी। आज अलमारी और फ्रिज साफ़ कर दिया।